क्या आपको घर में प्लांट्स रखने का, गार्डनिंग का शौक़ है? क्या आपको पेट्स रखने का शौक़ है, लेकिन एलर्जी की वजह से आप उन्हें रख नहीं सकते, इंजॉय नहीं कर सकते, अपने शौक़ को तकमील नहीं कर सकते? एलर्जी एक ताहयात चलने वाला मसला है, एक ऐसा मसला जो कि इंसान को ज़्यादा प्रॉब्लम में तब डालता है जब वो अपनी पसंदीदा चीज़ों को इंजॉय नहीं कर सकता। मैं हूँ डॉक्टर ज़ेमल शाहान, ENT कंसल्टेंट, और मैं आज आपको बताऊंगी कि एलर्जी दरअसल है क्या। एलर्जी एक ताहयात चलने वाला क़ुव्वत मदाफ़ियत की इम्बैलेंस का नाम है। जब भी आप किसी एलर्जन की तरफ जाते हैं जिससे आपको एलर्जी है, जैसे कि धूल, मिट्टी, प्लांट्स, कोई पेट्स, उन वगैरह वगैरह, तो उसमें आपको छींके आना, नाक का चलना, आँखों से पानी आना, बहुत ज़्यादा नाक बंद होना, खुशबू का ना आना वगैरह वगैरह। ज़्यादा नुकसानदेह नहीं, लेकिन क्वालिटी ऑफ लाइफ बहुत हैम्पर हो जाती है। एलर्जी क्योंकि जैसे मैंने कहा एक ताहयात चलने वाला मसला है, इसके कुछ टेस्ट होते हैं और आपको कुछ दवाइयों पे रखा जाता है, जैसे कि एंटी एलर्जीज, मैस्टल स्टेबलाइजर्स और नेज़ल स्प्रेस। इसकी मुकम्मल तशख़ीस के लिए अपने करीबी ENT स्पेशलिस्ट के पास जाइए, ताकि वो टेस्ट और मुआयने के बाद आपको बता सके कि एलर्जी किस नौइयत की है और उसके मुताबिक आपको गाइड कर सके, ताकि आप अपनी पसंदीदा चीज़ों को इंजॉय कर सकें, क्योंकि शौक़ का कोई मोल नहीं।